क्या आप भी कोई टैबलेट लेने का सोच रहे हैं तो आप ले सकते हैं iPad Pro M5। और आज हम अनबॉक्स कर रहे हैं इसका 11 इंच सिल्वर मॉडल। और गाइज ये इतना पतला और लाइट है पर फ्रेम एकदम सॉलिड है। प्रीमियम फीलिंग नेक्स्ट लेवल है। और बॉक्स में बुकलेट, एडाप्टर और एक नॉर्मल लेंथ केबल मिलती है। इसका टैंडम ओलेड डिस्प्ले इतना ब्राइट और क्रिस्प है कि इसके सामने बाकी सारी स्क्रीन फीकी लगेंगी। इस iPad का रियल मैजिक है इसका पैसा वसूल M5 चिप, जो देता है मैकबुक प्रो वाली पावर। 4K एडिटिंग, हैवी गेमिंग या कोडिंग सब मक्खन जैसा स्मूथ चलता है। साथ में 12 मेगापिक्सल कैमरा, 4 स्पीकर्स, वाईफाई 7 और ब्लूटूथ 6 का फुल सपोर्ट है। तो क्या ये iPad मैकबुक को रिप्लेस कर पाएगा, ये आपको कमेंट करके बताना है। और ऐसी और टेक वीडियो के लिए हमें फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें।